सब आ रहे हैं। ज़्यादा नज़दीक से मज़ेदार नहीं आता, दूर से ठीक है, मैं बना दूँगा। बैंड वाले तार ऐसे करवा रहे हैं। सत्यदीप तो कम कर देना, थोड़ी तो डबल तार लगा दे वहाँ हटा। थोड़ा ज़्यादा वेल्डिंग आ रही इसलिए हो रहा। अब देखते हैं ये काला का भेगा। ये वेल्डिंग जाली बन रही है 5x5। ये इंजीनियर साहब दोनों। ये पैनल है, ये चरखियाँ लगी है पीछे। दो आदमी लगते हैं चलाने। यहाँ से तार जा रहा है। ये इतनी लंबी मशीन लगती है, ये कोयलिंग, यहाँ बंडल बनता है। यह मैं चला के दिखा देता हूँ आपको। ये 100 फीट बन गई, ये 100 फीट का निशान। इतना बड़ा बंडल बनता है 100 फीट का।